अल्लाह की ज़ात पर इस तरह तवक्कल करो जिस तरह तवक्कल करने का हक़ है, तो अल्लाह तुम्हें ऐसे रिज़्क़ देगा जैसे परिंदों को रिज़्क़ देता है। जिस तरह परिंदों को रिज़्क़ मिलता है, तुम्हें भी ऐसे रिज़्क़ मिलेगा अगर तुम अल्लाह की ज़ात पर तवक्कल करने का हक़ अदा कर दो। परिंदों को कैसे रिज़्क़ मिलता है? परिंदे जब सुबह सवेरे घरों से अपने घोंसलों से निकलते हैं तो उनको नहीं पता होता कि उन्होंने कहाँ जाकर काम करना है, किस फैक्ट्री में कारोबार करना है, किस दुकान पर जाना है, कहाँ जाकर उन्होंने रोज़ी रोटी कमानी है। उनको नहीं पता होता कहाँ से उन्हें रिज़्क़ मिलेगा, लेकिन वो अल्लाह की ज़ात पर तवक्कल करके अपने घोंसलों से निकल पड़ते हैं। लेकिन जब वो शाम को घरों में लौटते हैं तो अल्लाह उन्हें पेट भर के रिज़्क़ अता फरमाता है। तो हुजूर ने फरमाया, अगर तुम अल्लाह की ज़ात पर ऐसे तवक्कल करो जैसे तवक्कल करने का हक़ है, तो अल्लाह तुम्हें भी परिंदों की मिसल रिज़्क़ अता फरमाएगा। अल्लाह हमें अपनी ज़ात